देख लो बहुत और बार देखवा होता ठीक है वहीं जाए खासे वासे बना तो सदिया तो और कैंसिल हो जाए। चलो चलो। अरे अरे ये अब कहाँ चला गया यार तो एकदम कच्चा हो गया। अरे बहू कहाँ उड़ी गया। अरे वही क्या करते बहू रुक वहीं। अरे कसम की हमारा शादी हो जाए यही लगन में हमारे घर दूठो चुन्ने मुन्ने के लिए साथ। अरे यार तो ऐसा उत्तर बताइए अगर कहूँ तो ऐसे धान धान उड़ी हो तो तुम्हारा कब्बो भी शादी ना हो सकता उधर यहाँ। अरे सर तुम ये तक बाप इधर साल यहाँ वहाँ उड़ी और ना जल्दी से। अरे तो सदिया ना हुए हमारे यार कि ना लड़वा हुई सदिया तो यार यहाँ से ऐसे बुलबो तो धाए धाए तो अब कहाँ गए। अरे यार इसे तुम कचरा वाला। अरे वैसे क्या करते हो। अरे यहाँ खरा मैया हम हमारे मेरे रोज सोता मुंबई मार दूठो चुन्ने मुन्ने सोते। अरे मचरा ये क्या करते अगर तोर ये चाल रही ना तो तोर शादी कुछ भी नहीं हुई ठीक है। सदिया ना हमारे ऐसे खाते खाते थे जिंदगी भर मर जाबी तोर शादी वादी ना हो सकता। नहीं हुई ना हुई तो ना हुई। और बढ़ गए ना दादा। अरे मार सदिया हमार सदिया वही कि ना है पहले बता। तोर खसे ठिकाई तो हुई कराए सदिया पहले नहीं। बहू अरे तुम क्या करते बैठ के बहू। देख तोर दुख हमसे देखा ना जाता ठीक है लेकिन सबसे पहले तोर खसे ठिकाई जो करे बाद सदिया हम कराए हम। हमार खसिया चल तब उठ बहू हवा यहाँ से चल। बात भैया कराए दे। हाँ चल करवाई दे हमार सदिया ना हुई तो हम मर जावे। कराई चाहे जैसे कराए चल। अरे यार कैसे तुम्हारा हाथ रात मुंह खसी आई ना जाई साहब। अब ये का शादी ब्याह गए तेल ले हम जाए अपने घरे। भैया सदिया ना हुई हमार। अरे सदिया नहीं तो मिल गया तोर कब्बो जिंदगी में शादी हो सकते थे।